Welcome to Maths Genius. Today we will be covering an important topic in the maths portion. Welcome to the lecture series, and today we will be covering a very important topic and the important topics of the O-level business studies notes. The first part, if you look at the CAIE syllabus, that is business aims and activities. So what it contains, let's have a look. This material is part of my workshop as well, so if anyone has taken that workshop, which I took last year, I think so, so they must be familiar with it. Okay, the first is business aims and activities. So the private sector aims. Now, one should always know that the aim of a business is always to make profit, right? So aim of business in the private sector is survive by making a profit. Right, it might be like a sole trader, like a news agent, or thousands of shareholders in a large public limited company, like we do in the stock market. If anyone has ever worked in that, businesses gain a larger market share, of course, by increasing the sales of their product against competitors. So, if you look at China, China is one of the best examples, right? They have captured the market by this concept that they increase sales by decreasing their prices. This may involve reducing prices. So, again, this thing clearly highlights their motives. To win the loyalty of customers and encourage repeat sales, customers returning to buy the product from the same business, businesses need to be reliable and provide a quality of service to the customers. Now, if you go to Alibaba and if you order something, or either AliExpress or any other website like Daraz.pk, so once the order is delivered, they look for the quality, they ask you to write a comment to leave feedback. Next, we have private sector activities. The activities of industry can be divided into stages like primary, secondary and tertiary production. The stages from the chain of production provide consumers with finished goods. So again, primary production involves acquiring raw material. Now again, in business, the most important thing is that you should use the terminologies, right? So the terminology should be there along with examples. For example, the primary production related to the primary means or primary sources, right? Like acquiring raw material, metals ho gaya, coal ho gaya, mining ho gaya, oil drills ho gaya, sahi hai, rubber and tapped from trees ho gaya, food stuff ho gaya, fish rolled ho gaya, isko kya kehte hain, extractive production bhi kehte hain, yani extract karne hum nikal le, sahi. Secondary production, manufacturing, assembly process में convert क्या करता है raw material को components के अंदर, plastic जैसे हम लोग oil से बनाते हैं, assembly के product हो गए, जैसे convert करते हैं secondary production. Secondary product से जो demand होती है वो high होती है. अगर आप लोग economics से student रहे हैं तो आप लोगों को इस बात का पता होगा कि जो secondary products, क्योंकि पाकिस्तान manufactured या processed product जो कहलाती है वो बनाता नहीं है, इसी वजह से पाकिस्तान पीछे, उसका जो GDP कम है, BOP जो है डेफिसिट के अंदर है, करंट अकाउंट डेफिसिट है. टर्शियरी प्रोडक्शन क्या हो गया, सर्विसेज इंडस्ट्री जो है हमारी, सही, जैसे बैंकिंग हो गया, रिटेल हो गया, टीचिंग हो गया, एक्सेट्रा हो गया, सही. अब ये आ गया, इसकी एक डायग्राम देख लें. एक्सट्रैक्शन हो रही है, वो एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या किया, मैन्युफैक्चर किया और असेंबली हुई, सही है. टर्शियरी प्रोडक्ट के अंदर क्या हो गया, ट्रांसपोर्ट है, एडवर्टाइजिंग की, सही है, वेयर हाउसिंग हुई में रखा और फिर क्या कर दिया, सेल कर दिया, सही है. तो ये प्रोसेसेस इन्वॉल्व है, यही बात होती है. ये जो फाइनल असेंबली के अंदर जो चीज़ कह रहा है कि आफ्टर मैन्युफैक्चर्ड के बाद जो असेंबली के अंदर चीज़ आती है वो क्या कहलाते हैं, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स कहलाते हैं. और टर्शियरी के अंदर क्या होता है कि आपके पास सर्विसेज है, फाइनल पॉइंट ऑफ सेल पे आपके पास वो चीज़ आपको मिल जाती है, कि आपने ट्रांसपोर्ट वाले को कहा, उससे एडवर्टीजमेंट्स वगैरह के जरिए उससे अपने आप को प्रमोट किया, जैसे बैंकिंग हो गया कि आप आए हमारे पास पैसा जमा करवाएं, ये करवाएं, आप जाते हैं उसके पास अपना अकाउंट खुलवाते, वो सिर्फ अपने पास अकाउंट रखता है और सारी सर्विसेज मेंटेन करता है, आपके जो चीज़ें उन को चेक करता है और फिर वो मूव ऑन करता है टू द नेक्स्ट लेवल. अच्छा, अब हम लोग देख लेते हैं लिमिटेड कंपनीज़ को, सही. अच्छा, ज़रा पहले मैं बता दूं कि टाइप्स ऑफ बिजनेसेस की अगर बात की जाए, टाइप्स ऑफ बिजनेसेस हम लोग और ज़्यादा डिटेल के अंदर चेक करेंगे, लेकिन टाइप्स ऑफ बिजनेसेस अगर आप देख लें, एक हो गया सोल ट्रेडर हो गया, फिर आपके पास पार्टनरशिप आ गई, फिर आपके पास कंपनीज आ गई, कंपनीज़ की दो टाइप्स हो गई, आपके पास लिमिटेड कंपनी आ गई, पब्लिक कंपनी आ गई, प्राइवेट कंपनी आ गई, सही. अब इसके ऊपर लिमिटेड कंपनीज़ के अंदर हम हैं. ऑल लिमिटेड कंपनीज आर इनकॉर्पोरेटेड, जाहिर है इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो है सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस, सही है, सेपरेट लीगल आइडेंटिटी है,
which means that they can sue or own assets in their own right. यही होता है, कंपनी अपने नाम पर्सनल कोई बंदा लाइबिलिटी नहीं लेता, लेकिन कंपनी अपनी लाइबिलिटी कंपनी के अपने नाम के ऊपर काम करती है, उसकी सेपरेट लीगल आइडेंटिटी होती है. ओनर्स जो है पर्सनली लाइबल नहीं होते, जो भी लॉस होगा कंपनी में जो पैसा लगा हुआ है सिर्फ उतना ही जाएगा और कोई अमाउंट जाएगा नहीं. ये लिमिटेड लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट जो है ये आता है इसके अंदर. डेट्स वाई द वर्ड लिमिटेड इज देयर, कि आपका सारा अमाउंट जो है वो नहीं जा रहा, बल्कि जितना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया हुआ है सिर्फ वो जा रहा है. इसकी सबसे अच्छी मिसाल क्या है, फॉर एग्जांपल कोई बंदा स्टॉक मार्केट में एक कंपनी के वो लेता है 500 शेयर्स, सही है. अब जब मार्केट अगर डूब गई फॉर एग्जांपल, और अगर वो बैंकरप्ट हो गई, वो आपकी कंपनी बैंकरप्ट हो गई, तो आप क्या करते हो कि वो जो 500 शेयर्स में जितना आपने पैसा लगाया ना सिर्फ वही जाता है, उसके अलावा कोई और अमाउंट नहीं जाएगी, हालांकि आप ओनर्स हैं ऑफ द कंपनी है, सही है. ओनरशिप ऑफ द कंपनी इज डिवाइडेड अप इनटू इक्वल पार्ट्स कॉल्ड शेयर्स, जैसे कि मैंने एग्जांपल दी. हुएवर ओन्स वन और मोर ऑफ दीज शेयर्स आर कॉल्ड शेयर होल्डर्स. पब्लिक लिमिटेड कंपनी क्या होती है कि वो स्टॉक मार्केट के ऊपर अपने शेयर्स बेच सकती है. प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है वो स्टॉक मार्केट के ऊपर नहीं बेच सकती. इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब है, एक तो वो बेच नहीं सकती, इसका मतलब ये है कि वो लार्ज अमाउंट ऑफ फंड्स को वो जनरेट नहीं कर सकती, सही है. सोल ट्रेडर और पार्टनरशिप में ये होता है कि ओनर्स की जो होती है लायबिलिटी जो है वो लिमिटेड नहीं है. सोल ट्रेडर है, मैंने बिजनेस किया, किसी के साथ ट्रांजैक्शन की, कुछ डिफ़ॉल्ट हो गया, तो मुझे सारा का सारा खमियाजा देना है, मुझे जैसे भी देना है. पार्टनरशिप के अंदर भी यही है कि मैंने किसी के साथ एग्रीमेंट किया, आई बैक आउट फ्रॉम माय एग्रीमेंट, मैंने उसे वो अमाउंट नहीं दी, वो क्या करता है कि वो इसके ऊपर मुझे सू कर सकता है, सू करेगा. मेरे पास जो भी है, नॉट द अमाउंट दैट आई इन्वेस्टेड इन द पार्टनरशिप, मगर जो मेरे अपने प्राइवेट एसेट्स भी हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी भी है, वो सब भी जाएगी, सही है. फिर आगे इश्यूज आते हैं इसमें, बैंकरप्सी की फाइलिंग वगैरह, वो दूसरे. अच्छा, शेयर होल्डर्स क्या करते हैं, पब्लिक लिमिटेड कंपनी को रन करने के लिए उनकी सही होती है. फॉर एग्जांपल कोई बहुत बड़ा शेयर होल्डर है, 25% 20% का होता है, तो उसको फिर बाद में एसोसिएट बना दिया जाता है, वो एसोसिएट हो जाता है. अगर कोई कंपनी किसी कंपनी के अंदर या कोई शेयर होल्डर बहुत बड़ा मेजर मेजोरिटी हो, तो वो क्या करता है, कंट्रोल करता है कंट्रोल करता है बिजनेस ऑपरेशंस ऑफ द कंपनी को. अब आ गया पब्लिक एंड प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, बोथ टाइप ऑफ कंपनीज मस्ट ऑडिट, इसके ऊपर ऑडिट होगा. ऑडिट क्या होता है, आपके पास एक्सटर्नल ऑडिट की हम लोग बात कर रहे हैं, इंटरनल ऑडिट सिर्फ ज़्यादातर जो होता है वो पब्लिक लिमिटेड कंपनीज के अंदर होता है. एंड इंडिपेंडेंट चेक ऑन द नंबर ऑफ अकाउंट्स ऑफ द कंपनी, के उनके जो अकाउंट्स हैं वो क्या है, अवेलेबल फॉर इंस्पेक्शन है भी या नहीं है. एक्सेप्शन टू दिस रूल फॉर स्मॉलर प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, तो जैसे कि मैंने कहा कि जो स्मॉलर प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं उनके लिए ये एक्सेप्शन है. बोथ टाइप ऑफ कंपनीज मस्ट इंडिकेट देयर स्टेटस इन देयर नेम, जाहिर है प्राइवेट कंपनी के जो नेम है ना वो आपको बता देता है. जैसे कि आपके जो नेमिंग कन्वेंशन के अंदर क्या आएगा, नेम आएगा, PLC आ जाएगा, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो जाएगा, या फिर लिमिटेड का खाली कंपनी है तो लिमिटेड में LTD आ जाता है. इससे ट्रेडर्स को पता चल जाता है कि जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है या नहीं है, क्या, और उससे इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि जो डेट्स हैं, जो उनका उधार है, वो रिकवर होगा पर्सनल फंड से या नहीं होगा, सही. अब आ जाते हैं डिफरेंसेस. पहले हम लोग बात करते हैं एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस की. प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के एडवांटेजेस क्या है, इजी एंड इनएक्सपेंसिव टू सेटअप, ज़ाहिर है कोई रेगुलेटरी कोई कॉस्ट नहीं है, किसी चीज़ की कोई कॉस्ट ही नहीं है आपके पास. ओनरशिप एंड कंट्रोल आर क्लोजली कनेक्टेड, ज़ाहिर है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आर यूजुअली द मेन शेयर होल्डर, ज़ाहिर है 50 से ज़्यादा अगर आप कंपनीज ऑर्डिनेंस के हिसाब से देखें तो उसके अंदर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का जो सेक्शन है जो पाकिस्तान के अंदर है वो ये कहता है कि नॉट मोर देन 50 मेंबर्स होंगे, सही है, इंक्लूडिंग एवरीवन. स्मॉल एंड लेस ब्यूरोक्रेटिक है, ज़ाहिर है, देन PLCs. एग्जाम्पल क्या है, डिसीजंस कैन बी टेकन मोर क्विकली, ज़ाहिर है. अच्छा, डिसएडवांटेज क्या है, लैक ऑफ कैपिटल ड्यू टू नो शेयर इशू, कैपिटल ज़ाहिर है कम है, ज़ाहिर है आप बड़ी मार्केट में ज़्यादा नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स को नहीं आ सकते, मैक्सिमम जो है 50 मेंबर्स की 10-50 कर दिया उन्होंने. नो बेनिफिट फ्रॉम इकोनॉमीज ऑफ स्केल, ज़ाहिर है बहुत लार्ज स्केल के ऊपर आप प्रोडक्शन नहीं कर सकते, बल्क बाइंग नहीं करेंगे, चीपर बोरिंग नहीं करेंगे. पब्लिक लिमिटेड कंपनी, इसके पास जो इसके डिसएडवांटेजेस आ रहे हैं प्राइवेट के, वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी के एडवांटेज हो गए. रेस लार्ज अमाउंट ऑफ कैपिटल फ्रॉम शेयर इशू करके वो बड़ा कैपिटल जमा कर सकते हैं. बेनिफिट फ्रॉम इकोनॉमीज ऑफ स्केल, बल्क बाइंग करता है, चीपर बोरोइंग है,
produce goods at lower unit cost, kam cost ke upar goods produce karte disadvantage become too large resulting in poor labor relations. Agar labor relations jo hai wo pakki nahi hai to wo itni badi ho jati hai ki uncontrollable hoti hai, operational issues aate hain, administrative issues aa jate hain, conflict of interest between shareholders and board of directors. इसको अगर आप अपने पास नोट कर लें, ये क्या कहलाती है? एजेंसी कॉस्ट. सही है. कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिटवीन शेयर होल्डर्स एंड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या है? एजेंसी कॉस्ट है. इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैनेजर्स हायर होते हैं. पूरी हायर की के अंदर बहुत बड़ा टॉपिक है, अगर आप लोग हायर लेवल्स के ऊपर इसको कभी पढ़ेंगे. पॉसिबिलिटी ऑफ टेक ओवर और मर्जर बिटवीन शेयर्स कैन बी बॉट बाय एनीवन. ज़ाहिर है टेक ओवर भी हो सकता है, मर्जर भी हो सकता है, इसके भी डिफरेंट वेज हैं. अगर आप लोग हायर लेवल्स में जाएँ कभी सी ए में, सी एफ ए में, अदर किसी और अकाउंटिंग क्वालिफिकेशन में, आपको पता चलेगा कि एम एंड ए ट्रांजेक्शन्स कहलाती हैं, मर्जर एंड एक्विजिशन ट्रांजेक्शन्स होती हैं. उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं जो लोग उसमें इन्वॉल्व होते हैं. वेल एनीवेज, अब हम आ जाते हैं जो फोर टाइप्स ऑफ बिजनेस की मैं बात कर रहा था. सोल ट्रेडर, सोल ट्रेडर क्या करता है? डिस्क्राइब दिस. एक ही बंदा है, सोल का मतलब एक ही भाई. ओन भी हो गया, कंट्रोल्ड बाय वन पर्सन. सही है. शेयर वो वर्कर्स हायर कर, वर्कर्स वो रख सकता है, जितने भी एम्प्लॉय कर सकता है. सही है. जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनको वो रख सकता है. सोल ट्रेडर के पास कोई सेपरेट लीगल आइडेंटिटी नहीं होती. सही है. ओनर जो है वो पर्सनली लायबल है. सही. सारे जितने भी उधार है, ज़ाहिर है एक ही बंदा है तो वो सब खुद ही उसको पे करना है, उसको खुद ही अपनी पॉकेट से देना है. इसको क्या कहते हैं? अनलिमिटेड लायबिलिटी. अक्सर ये सवाल आ चुका है, दो मार्क्स का, एक मार्क का, कि भाई व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन लायबिलिटी, अनलिमिटेड लायबिलिटी और लिमिटेड लायबिलिटी. तो प्लीज़ इस चीज़ को मद्देनज़र रखें. अगेन देखें, बात जो है वो, बात असल में ये है कि टर्मिनोलॉजी इज़ रियली इंपॉर्टेंट इन द ओ लेवल बिजनेस पेपर. हम लोग आगे चल के पास पेपर्स भी देखेंगे तो उससे भी आपको इस बात का आइडिया होगा कि किस तरीके से अटेम्प्ट करना. एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस मैंने सबके अलग अलग दिए हैं क्योंकि ये ज़रूरी होता है कि हमें इन चीज़ों का पता हो. द फर्म्स आर यूजुअली स्मॉल एंड ईजी टू सेटअप, स्मॉल अमाउंट ऑफ कैपिटल. बस ये जो इसके की पॉइंट्स है, क्या स्मॉल अमाउंट ऑफ कैपिटल लिखा है, वो बोलता है स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी टू बी इन्वेस्टेड. अगर ऐसे लिखेंगे तो फिर एग्जामिनर विल नॉट टेक दिस इन टू कंसिडरेशन. आपके मार्क्स जो है, फॉर एग्जाम्पल इफ इट्स हाफ वन मार्क क्वेश्चन तो आपको आधा नंबर मिलेगा अगर आप मनी कहेंगे और कैपिटल नहीं कहेंगे. विच रिड्यूसेज द इनिशियल स्टार्टअप कॉस्ट. द वेज बिल विल यूजुअली बी लो बिकॉज देर आर फ्यू और नो एम्प्लॉयज. इट इज़ ईजियर टू कीप ओवरऑल कंट्रोल. जाहिर है एक ही बंदा है, चार बंदे अंदर काम कर रहे होंगे, दस होंगे मैक्सिमम जो भी है. बिकॉज द ओनर हैज़ अ हैंड्स ऑन अप्रोच ऑन रनिंग द बिजनेसेस एंड कैन मेक डिसीजन विदाउट कंसल्टिंग एनीवन एल्स. जाहिर है आप सोल है. डिसएडवांटेजेस, सोल ट्रेडर को किसी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर नहीं करनी पड़ती. सोल ट्रेडर्स ज़्यादा आवर्स आए काम करते, जाहिर है बिजनेस को इनिशियली सेटअप करना है. Thanks for watching. Please like, comment and share this video and subscribe my channel for more videos and updates.